तो चलो आज देखते हैं कि ये बाज क्या करता है। ये किया पानी में, इनका इतना नज़र तेज़ है कि ऊपर से देख लेते हैं। ये शिकार उठा के अपने पंजों में ये मुंह में ले लिया। अभी जाते जाते हवा में ही कहा जाएगा, देखना क्या बात है, बड़ा ज़बरदस्त। दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर और चैनल सब्सक्राइब करें।